Hello everyone. I'm gonna wait for a minute or two before I start talking and let people join, and then we'll begin. Okay, so let's start. Hello everyone, my name is Rifat Imran and welcome to the Pinktober webinar. October is recognized around the world as the Breast Cancer Awareness Month. So ConnectShare, which is a social organization that works for the deaf community and sign language accessibility, they organized a webinar in collaboration with IFG to create awareness about breast cancer. So today, for everyone here, we have Dr. Sobhya with us. She's a practicing general surgeon, and she will educate us about cancer, as breast cancer itself is one of the most common cancers in the world that men and women both are vulnerable to. So the entire session would be interpreted by our interpreters, Alia and Minerva, which will also allow the deaf community to the access to the education which otherwise they don't have. So I hope the deaf community can let's start. I would like to ask Dr. Sobhya to start by giving her introduction. Assalamu alaikum. I'm a general surgeon. College of Rehabilitation Sciences, and I'm a health awareness activist where I speak mostly on topics related to female health. Aaj yahan pe we are here to speak on the topic of breast cancer. October is considered globally as Breast Cancer Awareness Month. So, mere dimag mein sab ye baat aati hai ki why breast cancer is given such an importance ki pura saal ke 12 mahino mein se 12 months mein se humne ek pura mahina uthakar ek disease ko de diya hai. So there is something about it. There is something important about it ki pura mahina is bimari ke liye hi humne makhsoos kar diya hai. So now what are the reasons jiski wajah se aisa humne kiya hai? Now, first of all, there is very, very, very much lack of awareness in general population, both educated and non-educated, regarding this disease. Okay. And then secondly, jo stats and numbers hai is disease ki, wo yearly bahut zyada badhte ja rahe hain. To ye as a nation, hamare liye bahut bada lamha fikriya hai ki why this is happening, kyun aisa ho raha hai. Agar main aapko numbers ki surat mein bataun, to har saal Pakistan mein around 83,000 females get affected from different breast diseases. Now, out of them, around 40,000 females they expired because of breast cancer. So, इतना ज़्यादा ये शायद इसकी बढ़ती जा रही है, नंबर बढ़ता जा रहा है. और अगर मैं आपको इसे और ज़्यादा सिंपलीफाई करके बताऊँ, तो इस तरह से एग्जांपल ले लें कि अगर एक लाइन है और उस लाइन के अंदर 8 फीमेल्स को हमने खड़ा कर दिया, इस बात की बहुत ज्यादा इस बात का बहुत ज्यादा चांस है कि उन 8 खवातीन में से किसी को ब्रेस्ट कैंसर लाजमी होगा. ये नंबर्स इतने ज्यादा बढ़ते जा रहे हैं, इसलिए जरूरी है कि हम इसके ऊपर बात करें. अच्छा, एक और पॉइंट बहुत इम्पोर्टेंट जो मैं यहाँ बोलना चाहूंगी, जब हम अवेयरनेस की बात करते हैं, तो अवेयरनेस मर्द और औरतें दोनों का हक है. और जब ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस की बात आती है, तो इस अवेयरनेस में हम अपने मर्दों को, अपने घर के मेल्स को, सोसाइटी के मेल्स को पीछे नहीं कर सकते. पर्सनलाइज्ड वन, इसके पीछे दो रीजंस हैं.
पहला रीजन तो ये है कि जब भी हम किसी एक कम्युनिटी की, एक कल्चर की, कंट्री की प्रोग्रेस की बात करते हैं, वी कैन नॉट लीव मेन एंड वुमेन बिहाइंड. वी कैन नॉट टेक वन जेंडर एंड आस्क देम टू मूव फॉरवर्ड विद इट. नो, इट कैन नॉट हैपन. पहली चीज तो ये है कि अवेयरनेस हमें दोनों को देनी है. दूसरी इम्पोर्टेंट बात ये है कि ब्रेस्ट कैंसर मर्दों को भी हो सकता है. सवाल पैदा होता है, हाउ? व्हेन अ चाइल्ड इज बोर्न, वेदर इट्स अ मेल चाइल्ड और अ फीमेल चाइल्ड, एवरी चाइल्ड इज बॉर्न विद ब्रेस्ट टिश्यू. लेकिन जब हम बड़े होते हैं, व्हेन वी रीच प्यूबर्टी, एट दैट टाइम फीमेल चाइल्ड का जो ब्रेस्ट होता है, इट डेवलप्स इनटू द ब्रेस्ट दैट वी सी, द नॉर्मल ब्रेस्ट. बट मेल चाइल्ड ब्रेस्ट, इट बिकम्स रूडिमेंट्री. दैट इज, ये समझने के वो टिश्यू वहां सो जाता है. इसका मकसद ये नहीं है कि ब्रेस्ट टिश्यू मेल में मौजूद नहीं है. हाँ, जो अकरेंस है वो नंबर मेल में कम है. इट्स लाइक इफ देयर आर 100 पेशेंट्स हु आर सफरिंग फ्रॉम ब्रेस्ट कैंसर, सो 99 वुड बी फीमेल्स एंड ओनली वन वुड बी अ मेल. सो दैट्स व्हाई इट्स वेरी नेसेसरी दैट वी टॉक अबाउट ब्रेस्ट कैंसर. आप फिर हमारी ऑडियंस को बताएं द डिटेल्स ऑफ ब्रेस्ट कैंसर, हाउ, व्हाट आर द सिम्टम्स, हाउ कैन यू, वंस यू डिटेक्टेड द फैक्ट दैट यू देयर इज अ लंप इन योर ब्रेस्ट, सो हाउ शुड वी गो अबाउट इट? लिसन, सिम्टम्स के जाने से पहले देयर फ्यू थिंग्स, फ्यू इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट वी नीड टू डिस्कस इज द कॉजेटिव फैक्टर्स एंड द रिस्क फैक्टर्स. वॉट आर रिस्क फैक्टर्स? सवाल ये पहला, रिस्क फैक्टर्स होती है वो बातें, वो चीजें जो अगर किसी इंसान में मौजूद है तो उसका रिस्क या चांस ज्यादा बढ़ जाता है उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के हवाले से. आप यूँ समझ लें कि मेरे राइट हैंड पे एक वो पॉपुलेशन है जिसे ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है, यानी कि एवरीबडी, ऑल ऑफ अस, और मेरे लेफ्ट हैंड पे एक ऐसी पॉपुलेशन है जिसे इस बात का चांस ज्यादा है कि इसे ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है. सो नाउ देयर आर फ्यू थिंग्स दैट इफ समबडी हैज इन देयर लाइव्स, इट मेक्स देम मोर ससेप्टेबल, मोर प्रोन, मोर एट रिस्क ऑफ हैविंग ब्रेस्ट कैंसर. वो बातें क्या है, लेट्स डिस्कस देम वन बाय वन. फर्स्ट ऑफ ऑल, इफ समबडी हैज अ हिस्ट्री ऑफ ब्रेस्ट कैंसर इन देयर फैमिली. Now, what type of family? The immediate family, extended family, what family? Blood relations in the family. So, if somebody has breast cancer history in their family related to people who are related to their blood, yani ke like ammi, khala, nani, dadi, pupu, if these relations they had breast cancer, so it put you at risk of having breast cancer in future. And second risk factor is for people, is for women who never conceived in their lives, जिनकी कभी औलाद ही नहीं हुई हो, या जिन्हें हमारी टर्मिनोलॉजी में कहा जाता है ननी पैरस, या जिनकी कभी भी औलाद नहीं हुई हो, never had babies. Then women जिनका first baby 30 years के बाद हुआ हो, या first conception 30 years के बाद हुई हो. ऐसे females जिनकी पीरियड्स जो है वो स्टार्ट जल्दी हुए हो. अच्छा, जब हम बात करते हैं पीरियड्स के स्टार्ट होने की, यानी कि मेनार्की की, वी डोंट टेक सिंगल एज, वी टेक अ ड्यूरेशन. ड्यूरेशन हम क्या ले रहे होते हैं, मोस्टली 12 टू 16 इयर्स. सो इफ समबडी हैड पीरियड्स बिफोर 12 इयर्स, सो इट मींस दे आर एट रिस्क ऑफ हैविंग ब्रेस्ट कैंसर इन फ्यूचर. इसी तरह से हम बात कर लेते हैं पीरियड्स की स्टॉप होने की. तो अगर किसी के पीरियड्स, अब इसके लिए हमने क्या टाइम ड्यूरेशन लिया है, हमने ड्यूरेशन लिया है 42 से 50 इयर्स. सो इफ समबडी इज हैविंग देयर पीरियड्स स्टॉप्ड बिफोर 42, सो इट पुट्स देम एट अ रिस्क ऑफ हैविंग ब्रेस्ट कैंसर इन फ्यूचर. अच्छा, इसके अलावा फीमेल्स हु आर यूजिंग एनी काइंड ऑफ एडिक्शन, they are also at risk of having breast cancer. So these are the same things that if somebody has, they have to be more vigilant about their self, they have to be more careful about themselves. बात करते हैं हम symptoms की, यानी के अलामात की, कि ऐसी कौन सी चीजें हैं जो अगर हमारी body में
पाई जा रही है, तो वो हमें फिर ये बात बताती है कि देर इज समथिंग गोइंग ऑन एंड यू नीड टू सी इट. आई एम गोइंग टू डिस्कस देम वन बाय वन एंड आई हैव माई प्रेजेंटेशन विद मी विच आई थिंक विल हेल्प द ऑडियंस टू अंडरस्टैंड दीज सिम्टम्स इवन मोर इजिली. सो लेट्स गो टुवर्ड्स इट. Okay, so can you all see and appreciate? The first symptom that some can find their breast due to breast issues is hardness. Okay, before I explain to you the different symptoms, there's something very important that all of us need to know. First of all, you should know the normal anatomy of your breast. अब नॉर्मल एनाटॉमी ऑफ ब्रेस्ट का मकसद है कि आपका ब्रेस्ट दिखने में कैसा है, उसकी रंगत कैसी है, उसका साइज कैसा है. अगर आपको आपके ब्रेस्ट के बारे में नॉर्मल चीजें नहीं पता होंगी तो आप एबनॉर्मल कैसे पिक करेंगे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड नो द नॉर्मल थिंग्स अबाउट योर ब्रेस्ट. फिर हम बात करते हैं सिम्टम की. हमारा पहला सिम्टम है हार्डनेस या ब्रेस्ट में किसी किस्म की सख्ती का महसूस होना. आमतौर पे हमारे ब्रेस्ट सख्त नहीं होते. अगर वो सख्त हो रहे हैं तो ये एक अलामत है, यानी कि सिम्टम है. नेक्स्ट, डिम्पलिंग. आमतौर पे हमारे ब्रेस्ट का एक नॉर्मल शेप होता है, एक कॉन्टोर होता है. अगर वो कॉन्टोर या शेप खराब हो रही है और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं एक गड़ा पड़ रहा है, एक डिम्पल पड़ रहा है, तो ये एक अलामत है. आगे चलते हैं. डिस्चार्ज होना ब्रेस्ट से किसी किस्म का. नॉर्मली ब्रेस्ट से कोई डिस्चार्ज नहीं होता है एक्सेप्ट फॉर फीड, और वो भी तब होता है व्हेन समबडी हैज डिलीवर्ड अ बेबी. अदर देन दैट ब्रेस्ट से कोई डिस्चार्ज नहीं होता. सो इफ यू नोटिस डिस्चार्ज कमिंग आउट ऑफ योर ब्रेस्ट, सो इट मेक्स अ सिम्टम. Now that discharge can be blood stained, वो खून भी हो सकता है, और it can be a transparent water, और it can be a yellow water. अभी चलते हैं, आगे symptom देखते हैं. The next symptom is lumps, यानी कि guilty. Now this is a symptom which is very popular among people, कि guilty है तो वो cancer है. हर guilty cancer नहीं होती. हर guilty ये जरूर बताती है कि आपके छाती में कोई मसला चल रहा है जिसकी आपने जरूर जाकर मजीद तशखीस करवानी है, मजीद चेकअप करवाना है. ठीक है, सो इफ यू फील अ लंप इन योर ब्रेस्ट देन इट्स अ सिम्टम. देयर आर पिटेड रिंकल्स इन योर ब्रेस्ट. नाउ व्हाट आर पिटेड रिंकल्स? पिटेड रिंकल्स का मकसद होता है ये समझने की किन्नू देखा है आपने, किन्नू का जो आजकल मौसम भी आने वाला है, तो जैसे उसकी स्किन हो जाती है छोटे छोटे से घड़े पड़ जाते हैं छोटे छोटे से, बिल्कुल वैसे ही स्किन हमारे ब्रेस्ट की भी हो जाती है. इफ इट इज देयर देन इट बिकम्स अ सिम्टम. ओके, इफ देयर इज अ डिफरेंस इन साइज ऑफ द ब्रेस्ट. नॉर्मली हमारे ब्रेस्ट सेम साइज के होते हैं, और अगर डिफरेंस हो इट्स लाइक नजदीक का फर्क पड़ गया कुछ, बट यू विल नॉट नोटिस कि एक ब्रेस्ट बिल्कुल ही नॉर्मल है और एक ब्रेस्ट बिल्कुल ही लार्ज होता जा रहा है. अगर ऐसा हो रहा है तो इसका मकसद है कि इट्स अ सिम्टम. देयर इज समथिंग रॉन्ग विद यू एंड यू नीड टू गेट योरसेल्फ टेस्टेड एंड चेक्ड. अनदर सिम्टम इज निपल चेंज. नॉर्मली जो बॉडी ब्रेस्ट के साथ निपल होती है इट हैज इट्स नॉर्मल शेप, आइदर इट्स प्रोट्रूडिंग आउट ऑफ द बॉडी. It's just with the body, leveled with the body. If the nipple is going inside of the breast, then it becomes a symptom. It's not normal and you need to be careful. If you notice any kind of swellings over the breast, now this swelling is also the popular guilty. Lekin, ye wo guilty hai, ye wo gutli hai, jo breast se bahar bhi dikh rahi hogi, sirf breast ke andar nahi hogi. If you notice any kind of temperature change or color change in your breast, then it is also a symptom.
So these were all the symptoms. So moving forward, I would like. What do people who have breast cancer या who think they have breast cancer तो उनमें ये सारे symptoms होते हैं कि there is a variation that depends on different like हर बंदे का अलग अलग किसी patient में सिर्फ एक symptom के साथ भी आया जा सकता है. अच्छा, इसमें से कुछ symptoms वो हैं जो कि benign breast diseases या breast के ऐसे diseases जो कि cancer नहीं है उन्हें भी signify करते हैं. बताने का मकसद यहाँ पर ये है कि अगर आप इसमें से किसी भी किस्म का कोई चेंज नोट कर रहे हैं सो यू हैव टू गेट yourself evaluated. यू कैन हैव anything among them as a symptom for yourself related to breast cancer or you can have a single thing as well. There is a major misconception that breast cancer is strictly related to women. ये मर्दों को नहीं होता. मर्द like men don't go through this. So what would you like to say on that? ऐसा नहीं है कि men जो हैं totally इससे free हैं. The stats and numbers are low. क्योंकि मेल ब्रेस्ट टिश्यू रूडिमेंट्री हो जाता है एट टाइम ऑफ प्यूबर्टी, वो डेवलप ही नहीं होता है उस तरह से, तो इसलिए उन्हें चांस कम है. लेकिन ऐसा नहीं है कि दे कैन नेवर गेट अफेक्टेड फ्रॉम दिस. चांस इज लेस बट चांस इज देयर. एक और बात पूछनी थी कि बहुत दफा ऐसा होता है कि पीपल डोंट कम फॉरवर्ड, देयर स्कैर्ड, देयर एंबैरस्ड कि ये वाला मसला है, हम वी डोंट वांट टू टॉक अबाउट इट. तो व्हाट वुड यू लाइक टू से टू देम? Well, I would like to say to them, if you find yourself very much uncomfortable in discussing it among your family or with friends, you can always and always go to a doctor. Doctor वहाँ आपके लिए ही बैठे हैं, आपके ही इलाज के लिए बैठे हैं, और डॉक्टर से जाके तो एटलीस्ट आप इस चीज को डिस्कस कर सकते हैं. लेकिन इसके अलावा भी अगर आज हम सब यहाँ पे जमा हुए हैं और जो हम दुनिया भर में ये महीना मना रहे हैं, तो ये तो हम मना ही इसीलिए रहे हैं कि हमारे आपस की जो हेजिटेंसी है इस बात को लेकर वो खत्म हो. और वी शुड टेक ब्रेस्ट एज एनी एज एन ऑर्गन ऑफ आवर बॉडी जस्ट लाइक एनी अदर पार्ट ऑफ आवर बॉडी. जैसे हमारे हाथ है, हमारी आंखें हैं, हमारी नाक है, हमारे पांव है. जब हम इसके बारे में बात करते हुए नहीं कतराते तो व्हाई अबाउट ब्रेस्ट? व्हाई वी हैव मेड ब्रेस्ट सच अ टैबू कि हमारी कंट्री में इतनी ज्यादा शरह बढ़ती जा रही है इस डिजीज की. इट्स जस्ट लाइक एनी अदर पार्ट ऑफ द बॉडी. But chale, acha, coming back to what you just said, I wanted to ask ke, what's the treatment decision agar somebody thinks ke they are going through these symptoms ke, so what is the process they should go through after going to the doctor? What should they expect ke wahan doctor ke paas kya hoga kya nahi hoga is tarike se? Achha, sabse pehle to question ye aata hai ki how would you come to know that you are having breast symptoms? Aapko pata kaise chalega? ऐसा है कि यू नीड टू डू योर सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन एवरी मंथ ताकि ये जो सिम्टम्स हमने डिस्कस किए हैं ये आप पिक कर सकें. और पिक करने के बाद यू कैन गो टू अवर डॉक्टर एंड व्हाट ऑप्शंस डॉक्टर हैव फॉर यू. दे कैन गो फॉर एन अल्ट्रासाउंड, दे कैन गो फॉर अ मैमोग्राम, दे कैन गो फॉर अ बायोप्सी. अल्ट्रासाउंड हो गया, मैमोग्राम हो गया या बायोप्सी हो गई, बिल्कुल वैसे ही रूटीन टेस्ट है जैसे हम किसी न किसी और मामले के लिए टेस्ट कर रहे होते हैं. फॉर एग्जाम्पल अल्ट्रासाउंड तो हमारे पेट का भी होता है, मैमोग्राम एक एक्सरे है, एक्सरे तो हमारी हड्डियों का भी होता है, हमारे चेस्ट का भी होता है, हमारे स्कल का भी होता है. सो देर इज नथिंग इनकन्वीनियंट और देर इज नथिंग अनकम्फर्टेबल अबाउट इट. ये सारे टेस्ट वैसे ही है जैसे बॉडी के किसी भी और पार्ट के होते हैं. देन कम्स बायोप्सी. बायोप्सी में हम क्या करते हैं, वी टेक अ स्मॉल चंक आउट ऑफ इट एंड देन वी टेस्टेड इन अ लैबोरेटरी. ये सारी चीजें वैसी हैं जो आप बॉडी के किसी भी ऑर्गन के लिए करते हैं. देयर इज नथिंग अनयूजुअल अबाउट. ठीक है, सेकेंडली और आपके डॉक्टर क्या करेंगे, जब आपकी तशखीस हो जाए, जब आपकी डायग्नोसिस हो जाए, फिर क्या ऑप्शन है हमारे पास? एवरी ब्रेस्ट, हर ब्रेस्ट को हम मिस्टेक्टमी नहीं करते.
जो कैंसरस ब्रेस्ट है, जिस ब्रेस्ट को जरूरत है, मिस्टेक्टोमी उसकी ही की जाती है। साइंस ने बहुत तरक्की कर ली है, देयर आर सो मेनी अदर ऑप्शंस टू ट्रीट ब्रेस्ट डिजीजेस। जैसे मैंने कहा कि हर गिल्टी ब्रेस्ट कैंसर नहीं होती, इसलिए हर ब्रेस्ट कैंसर में भी ब्रेस्ट निकाला नहीं जा रहा होता। लेकिन अगर किसी को मिस्टेक्टोमी की जरूरत पड़े तो देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ मिस्टेक्टोमीज। और अगर जरूरत पड़े और लोग ये बात सुन के कि उनके ब्रेस्ट, उनकी छाती बिल्कुल निकाल दी जाएगी, अक्सर बहुत पीछे हट जाते हैं अपने ही ट्रीटमेंट से। ऐसे लोगों को मैं ये बात कहना चाहूंगी कि ब्रेस्ट इज अ टिश्यू दैट कैन बी रिकंस्ट्रक्टेड आर्टिफिशियली। ऐसा नहीं है कि अगर आपको कैंसर हो गया और आपका ब्रेस्ट निकाल दिया गया आपकी जान बचाने के लिए तो आप जिंदगी भर एक डिसफिगरमेंट के साथ रहेंगे, ऐसा नहीं है। देयर आर ऑप्शंस अवेलेबल टू रिकंस्ट्रक्ट द ब्रेस्ट and then you can live a normal life even without letting people know that you ever had a surgery of the breast. All you need to do is be vigilant about yourself and take decisions on time. Is waqt kya zaruri hai? ठीक है, देयर इज वन मोर थिंग दैट आई वुड लाइक टू टॉक अबाउट। जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि हाउ अक्टूबर इज जस्ट डेजिग्नेटेड टू द फैक्ट कि ये ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ है, डू यू थिंक दिस इज अ टॉपिक वी शुड टॉक अबाउट मोर? बिकॉज मैंने देखा है कि बच्चों को कम नॉलेज होती है और लाइक दे नो सम थिंग्स अबाउट इट, कुछ पता नहीं होता, तो बहुत से बच्चे या बहुत सी लड़कियां फैटी टिश्यूज को लंप समझ के दे फ्रीक आउट एंड इट टेक्स अ टॉल ऑन देयर मेंटल हेल्थ and they start worrying they have something. फिर अपने parents से जिनके relationship अच्छे नहीं होते, they can't even be open about them because यहाँ पे ये सारे discussions are considered a taboo. So what would you like to say on that? कि मतलब हमें इसके बारे में कितनी बात करनी चाहिए, क्या यहाँ monthly sessions होने चाहिए इन सब चीजों के लिए? तो please talk about that. Yes, definitely. Talk about it more often. हमने एक महीना तो महसूस कर दिया है और बल्कि इस साल बहुत अच्छी बात यह है, इस साल मैंने नोट किया है कि सेमिनार्स और जो बातें हैं इस साल नोट किया गया है कि सबसे ज्यादा हुई है। इससे पहले आई बी डूइंग ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस फॉर लाइक 4 years नाउ और सबसे ज्यादा मुझे इस साल देखने के लिए मिला है। सो आई थिंक दिस इज वेरी कंस्ट्रक्टिव कि हम इस चीज की तरफ जा रहे हैं, बट अगेन वी नीड टू डिस्कस इट ऑन रेगुलर बेसिस। और अगर हम सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन ही लोगों को टॉट कर दें, उन्हें बता दें, तो मेरा ख्याल है जब वो अपनी प्रॉब्लम्स नोट करते रहेंगे तो इस बारे में फिर बात भी करेंगे। जब वो सारा साल भूले रहते हैं एक बात को तो वो क्या एग्जामिन करेंगे और क्या बात करेंगे। और giant because that's when people are going through puberty, there is so much complication in that time, so much mixed emotions. I think that is the proper time to educate them about this because matlab us waqt hi paranoia ki height sabse zyada hoti hai, uske baad to phir you have internet, you learn things yourself, but I think that is like a very prime time where all of this these sessions should happen. Acha mujhe ek aur baat aapse puchni thi, क्या स्टेज है, ठीक है? इफ द स्टेज इज ट्रीटेबल तो डेफिनेटली वी वुड गो फॉर सर्जरी। सर्जरी के बाद हमारे पास कीमोथेरेपी का ऑप्शन है, रेडियोथेरेपी का ऑप्शन है। कुछ केसेस में ऐसा होता है कि वी गो फॉर कीमोथेरेपी एंड रेडियोथेरेपी प्रायर टू सर्जरी, सो दैट साइज ऑफ द ब्रेस्ट कैंसर स्ट्रंक और हमें सर्जरी करना और ज्यादा आसान हो जाए। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे, जितना लेट प्रेजेंट करेंगे क्या होगा, मेटास्टेसाइज हो जाएगा। मेटास्टेसाइज कहाँ हो जाएगा? पहली बात तो ये कि कॉन्ट्रालेटरल साइड ऑफ दूसरे ब्रेस्ट पे जा सकता है, अंडर आर्म्स में, एक्सेला में जा सकता है, फिर बॉडी के दूसरे ऑर्गन्स है जहाँ पे जा सकता है, फॉर एग्जाम्पल बैकबोन हो गया, लिवर हो गया, ब्रेन हो गया, इन जगहों पर जो है ये फैल करके जा सकता है। और ये वो फिर स्टेज होता है कि वेयर वी कैन ओनली मेक समबडीज लाइफ बेटर बाय गिविंग देम सर्टेन मेडिकेशंस एंड देन वी कैन नॉट गो फॉर ट्रीटमेंट, एनी अदर ट्रीटमेंट। क्वेश्चन, लेट्स स्विच इंटरप्रेटर्स फर्स्ट। हाँ, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन, हम लेट्स टॉक अबाउट द सेल्फ टेस्ट एग्जामिनेशन। हाउ डू यू प्रिज्यूम कि दैट शुड गो अबाउट? ओके, नाउ सेल्फ टेस्ट एग्जामिनेशन।
Self breast examination is something very, very important. This is something lying in your hands and it can save you from such massive issues in the future. Self breast examination mein karna kya hota hai? You have to select a day in a month और उसके बाद आपने हर महीने अपना ही मुआयना करना है. अच्छा, अब इसका तरीकाकार क्या है? तरीकाकार से पहले अगेन द थिंग दैट आई सेड अर्लियर, यू नीड टू नो द नॉर्मल एनाटॉमी ऑफ योर ब्रेस्ट. हाउ योर ब्रेस्ट लुक लाइक, हाउ डज इट फील, व्हाट इज साइज ऑफ योर ब्रेस्ट, एंड व्हेन यू आर गोइंग टू स्टार्ट योर ब्रेस्ट एग्जामिनेशन देयर आर फ्यू थिंग्स आल्सो दैट यू नीड टू नो. हाउ डू वी एग्जामिन ब्रेस्ट? सबसे पहले तो ये है कि इफ आई एम एग्जामिनिंग माई राइट ब्रेस्ट आई हैव टू यूज माई लेफ्ट हैंड, इफ आई एम एग्जामिनिंग माई लेफ्ट ब्रेस्ट आई हैव टू यूज माई राइट हैंड. फॉर माई राइट हैंड आई जस्ट हैव टू यूज थ्री फिंगर्स ऑफ द हैंड, नॉट द लिटिल फिंगर, नॉट द थंब, ओनली दीज थ्री फिंगर्स. इन तीन फिंगर्स के सिर्फ ये टिप्स दैट आई हैव टू यूज. एंड देन व्हाट आई कैन डू, देन व्हाट आई एम सपोज टू डू, आई एम सपोज टू प्रेस माई ब्रेस्ट यूजिंग माई थ्री फिंगर्स. How do we do it? For example, take your hand and that's how you press on your breast. ठीक है? ये तो तरीके का हो गया. Now let's follow the technique. The self breast examination is done in two parts. For the first part, you have to lie down on a flat surface. See the surface pe aap le jaiye. एक ऊंची चीज like a pillow, like a block, like a book. Or like a shoebox, take it and put it underneath your shoulder. You don't have to put it in your bag or your neck. Put it underneath your shoulder. इससे क्या होगा? The breast you're examining वो थोड़ा सा elevate हो जाएगा and the breast you're not examining would go down. So it will help the breast to be examined. और इसमें क्या होगा कि चीजें prominent हो जाएंगी जो हमने अभी feel करनी है. यही टेक्निक यूज करते हुए आप ब्रेस्ट को पैल्पेट कर सकती हैं. कैसे पैल्पेट कर सकती हैं? लेट मी शो यू. आई थिंक इट्स नॉट शोन बट एनीवेज व्हाट यू कैन डू, आप अपने ब्रेस्ट पे चार इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ कर सकती हैं और हर लाइन को आप कैन यू सी दिस, इज दिस प्रेजेंटेशन अवेलेबल? दिस इज विजिबल ना? ओके, सो देन इट विल बी इजी फॉर पीपल टू. पहली टेक्निक में आप क्या करेंगे, यू आर लाइंग डाउन, यू हैव प्लेस्ड अ बिग ब्लॉक और एन ऑब्जेक्ट ऑन योर शोल्डर्स, बीनीथ योर शोल्डर्स. अब आप क्या करेंगे, अपने ब्रेस्ट पे चार इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ कर सकती हैं और चार इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ करने के बाद आप हर क्वाड्रेंट को आप ये समझ लीजिए कि आपका ब्रेस्ट चार हिस्सों में तकसीम हो गया है और हर हिस्से को इसी तरह से तीन फिंगर से दबा करके आपने देखा है. फिर क्या करेंगी, फिर अपने ब्रेस्ट पे दो सर्कल बना लेंगी, एक बड़ा सर्कल एक छोटा सर्कल. और क्या करेंगी, इसी तरह से दबा दबा कर आपने देखना है. ठीक है, फिर क्या करेंगी, फिर आप अपने ब्रेस्ट पे पांच लाइंस ड्रॉ कर सकती हैं, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, और दबा दबा कर अपने ब्रेस्ट को देख सकते हैं. ठीक है, इस तरह से लेट करके आपका एग्जामिनेशन पूरा हो गया. ये तीन चीजें आपने करनी है व्हाइल यू आर लाइंग डाउन एंड यू आर एग्जामिनिंग योर ब्रेस्ट. फिर इसके अलावा क्या करना है, अब जब एक साइड ऑफ द ब्रेस्ट हो गया है, नाउ यू विल गो टू द सेकंड ब्रेस्ट और वहां पे भी आपने यही सारी चीजें रिपीट करनी है. ठीक है, अच्छा अब क्या करना है, अब जब आपने लेट करके आपके ब्रेस्ट का जो है मुआयना हो गया है पूरा, तो अब आपने क्या करना है, अब आपने खड़े हो जाना है मिरर के सामने. याद रहे, जब आप मिरर के सामने खड़ी हैं उस वक्त आपके ब्रेस्ट और आपके मिरर के दरमियान देयर शुड नॉट बी अ क्लोथ. और उसके बाद आपने क्या करना है, यू हैव टू स्टैंड स्ट्रेट एंड लुक एट योर ब्रेस्ट. और अगर उसमें कोई भी चेंज आपको दिखाई दे रहा है तो यू हैव टू मूव. जो सिम्टम्स मैंने आपको अभी दिखाए थे उनमें से कुछ चीजें टच करने से पता चल जाएंगी और कुछ चीजें देखने से पता चल जाएंगी. So by this method, you can find out any problem you are having in your breast. So when we talk about breast, we cannot leave our underarms. क्योंकि हमारा breast tissue axillary tail जा रही होती है हमारी axilla में या समझ रहे हैं हमारे underarm में. So you have to examine your underarm as well. उसके लिए आप क्या करेंगी कि जब आप mirror के सामने खड़ी हुई थी, आप turn हो जाएंगी. Turn होने के बाद आप अपना हाथ उठा लेंगी और हाथ उठा लेने के बाद आप अपने हाथ से
अपने ब्रेस्ट अपनी एक्सिला को या अंडरआर्म को इसी तरह थ्री फिंगर से पैल्पेट करके देख लेंगे, पहले एक साइड का एक्सिला फिर दूसरे साइड का एक्सिला, और इस तरह से बहुत ही आसानी से आपका सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन कंप्लीट हो गया। कोई अगर प्रॉब्लम आपको इसमें दिखाई देगी उसमें आप क्या करेंगी, आप अपने डॉक्टर के पास जाएंगी। यू डोंट हैव टू फ्रीक आउट, देयर आर डॉक्टर्स हु आर वेटिंग फॉर यू टू कम टू देम एंड डिस्कस योर प्रॉब्लम्स। इसके लिए आप जनरल सर्जन या ब्रेस्ट सर्जन के पास जा सकती हैं। देयर आर फीमेल ब्रेस्ट सर्जन्स अवेलेबल इन दिस सिटी एंड देयर एक्सेस इज वेरी इजी, इट्स नॉट वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड देम। थैंक यू इन्फॉर्मेटिव सेशन, इट वाज अ प्लेजर टू हैव यू विद अस। I hope this information was helpful for an audience, especially for the deaf community, because our main goal was ki information deaf community tak pahunche taki they can know all the problems that they don't have to battle alone, and they can always go to a doctor after self-examining, of course, but like they can always have, would they go to a doctor and get it checked. Thank you. Now we're gonna Miss Maliha, she is a marketing director of IFG, and she'll be joining us to talk about the special bras IFG makes for the breast cancer survivors. Hello, Maliha. Lovely to have you here. Good to be here. Thank you so much for giving us this opportunity to collaborate on breast cancer awareness. Please, you can start by giving us an introduction and then we can move forward. Sure. I'm Maliha and I'm representing IFG. IFG, our company, stands for International Foundation and Garments. And it is the oldest and largest company in Pakistan. We have been manufacturing women's undergarments since 1971. So we will be completing 50 years next year. As part of our corporate social responsibility, which is a public service mission, we have been conducting breast cancer awareness campaigns at various institutions for the last 15 to 20 years. We were one of the first corporates to take on this mission. And now, of course, everyone has joined the cause, which is good because it's still not enough what is being done about breast cancer, given the alarming incidents in Pakistan. What we used to do basically is take an oncologist or a breast surgeon to various colleges or other institutions. And the surgeon or oncologist would educate women on the importance of examining their breasts every month to detect early signs of breast cancer. So to this date, we do the same. We now collaborate on wider platforms. We collaborate with NGOs, with hospitals, with corporates, with various institutions, and of course colleges as well. This is to spread breast cancer awareness and basically teach women the importance of examining themselves every month, because as you know, early detection is the only cure. So now we are going to talk about the special bras that I about 10 or 12 years ago, Dr. Rufina approached our company to manufacture a low cost foam breast prosthesis for breast cancer surgery patients, mastectomy patients. We also saw this need to give
this prosthesis, that's a foam prosthesis, to every deserving woman or to every woman who left the operating table, so that no woman had to be without a breast. So with a lot of research, and it took a long while to hit upon the right foam prosthesis, our company came up with this amazing low-cost foam breast prosthesis that we now donate to deserving patients of breast cancer surgery. We donate this to hospitals, to NGOs, and to individual patients as well. But it can also be bought at our stores, and it only costs 140 rupees. So, yeah, so when we launched it, it was just for 100 rupees. And as I said, we also donate it to anyone who is deserving it. So I would like to take advantage of this opportunity, and I mean, take this opportunity to offer this foam prosthesis as well as our special mastectomy bras, post-surgery bras, to any deserving member of the deaf community, right? So if there are any deserving mastectomy patients in the deaf community, you can contact us, and we would like to donate this to those women. You offer this to the deaf community, and I hope the deaf people, after watching this, if any one of them is going through something like this, takes advantage of this opportunity. Is there something more that you'd like to tell our audience today? Yes, about the mastectomy bras that we do, the post-surgery bras. These have pockets, inbuilt pockets, and the prosthesis fits very snugly into these pockets. So they can be used, and every woman can at least have the cosmetic appearance of a normal breast. Thank you. It's very nice to have. It is so nice to know that the survivors have something specially customized for them, given how taboo this is, how people don't talk about it, how people think it's an take it as an embarrassment. So I think this is really nice initiative that like makes people more comfortable in their own skin. Before moving to our next speaker, I would like the interpreters to be switched, and then we can call upon an activist that talks about her personal journey with cancer. Thank you so much. Thanks. Hello, Samra. How are you? Hello. How are you? I'm fine. Thank you for joining us here. And it was really nice for you to come here on board and talk about your personal experience as a warrior to our audience. So especially the deaf community can have an example of how and what you did. I would really like if you could like tell us how what the diagnosis, what you went through and everything. Thank you so much, Rifat, and thank you so much the Community Connect here and the collaboration of IFG. I'm glad I'm here to speak about my cancer journey because it has become a taboo these days. Nobody really talks about it. I'm here as a breast cancer survivor, and now I've started working for the motivational speeches in order so that women can get comfortable with, because nowadays this disease is spreading like anything. And in Pakistan, we have much cases being reported because I had been associated with Shaukat Khanam as well. And I had been working with LNH as well, with Dr. Rufina Somro, where we are conducting these breast cancer awareness sessions. As per the doctor's presentation, I know you guys have learned about the breast cancer, and I'm here to tell you that I'm the breast cancer survivor, and I was diagnosed around 7 years back when it was not really much on these platforms and there was not much awareness for this disease. So the reason being I started working on because people are really unaware when they are diagnosed with a breast cancer. And I know many women, what they do once they have identified, they do not
go for the treatment. I wonder why they are doing such, what, Rifat, would you like to comment on something? Because these days, women are not... एंड इस वजह से दे फील के हम बोलेंगे तो किस तरीके से लोग परसीव करेंगे या हमें कोई सपोर्ट नहीं करेगा विच इज वाई द अवेयरनेस मंथ इटसेल्फ इज सो इम्पोर्टेंट बिकॉज इट गिव्स पीपल अ नज इन द राइट डायरेक्शन के यू नो दिस इज something is that's common that's happening it needs to be talked about more so it's very nice so in continuation with this the breast self examination that doctor told you about so I'm going to tell you the importance of breast self examination when I was diagnosed with the breast cancer it was just one fine day and I just realized the importance of BSE I said I think I should do this breast self examination which is not in our normal practice it was not planned it was just one fine day maine bas aise hi socha ki main jo hu check karti hu because कहीं पे किसी मॉर्निंग शो में आ रहा था कि एवरी वुमन शुड डू द ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन तो मैंने बस उसको रैंडमली एग्जामिन किया एंड देन ऑल ऑफ द सडन आई फाउंड आउट लंप इट वाज नॉट एट ऑल पेनफुल ना वो पेनफुल था ना वो विजिबल था और कुछ भी नहीं था सिर्फ ये जो थ्री फिंगर्स का जो मोशन आपका मूवमेंट है जो भी डॉक्टर ने आपको पूरा एक्सप्लेन किया है उससे मैंने एग्जामिन किया एंड देयर वाज इट वाज लंप ओवर देयर उसने फिर मुझे बहुत ज्यादा सस्पिशियस कर दिया एंड आई वेंट टू सी द डॉक्टर कि आई हैव फाउंड आउट दिस लंप बिकॉज और होता ये है हमारी फैमिलीज में व्हेन यू टेल इन योर टू योर फैमिली मेंबर कि मुझे कुछ फील हो रहा है और कोई लंप है कोई सिस्ट है या कोई भी चीज है घर वाले कहते हैं कोई बात नहीं और कुछ नहीं है हो जाती है इट्स ओके और कोई इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है बिकॉज आई वॉज My type of cancer was one of the cancer that is only diagnosed in a pregnant woman. So I would like to share my message to the pregnant woman as well. If you are going through pregnancy, please perform your breast self-examination for any lump or something. Because I had been through a very long journey after this examination. Went to see the doctor and the doctor recommended उसमें भी हमारे पास ये बहुत सारे रोल प्लेस होते हैं द डॉक्टर्स या जनरल सर्जन या नॉर्मल फिजिशियन को अगर आप दिखाने चले जाएं फॉर एग्जांपल यू नो अ स्ट्रीट डॉक्टर आप कहीं भी किसी क्लिनिक में जाएं वो डॉक्टर आपको ये कहते हैं कि नहीं नहीं कुछ भी नहीं है तो मैं क्या करती मैं कहती कुछ भी नहीं है डॉक्टर ने कह दिया नो यू हैव टू गो टू यू नो अ वेरी प्रोफेशनल ब्रेस्ट डॉक्टर वी हैव ब्रेस्ट एग्जामिनर अवेलेबल वी हैव इन लॉकेट नेशनल और एनी सर्टिफाइड डॉक्टर जो आपको प्रॉपर एग्जामिन करके गाइड कर सकते हैं सो यू उसके बाद देन आई वेंट टू सी द डॉक्टर रुफीना सोमरो एंड आई एम ग्लैड बिकॉज शी हैज यू नो वास्ट एक्सपीरियंस इन दिस एंड शी जस्ट डायग्नोज इट ऑन हर यू नो ओरल चेकअप शी वॉज लाइक इट इज समथिंग वेरी सस्पिशियस एंड वी कैन नॉट लीव इट लाइक दिस और उसके बाद फर्दर मैं बताती हूँ कि उनके पास एक होती है FNA दैट इज कॉल्ड फाइन नीडल एस्पिरेशन बहुत ही छोटी सी बायोप्सी है अमूमन लोग ना बायोप्सी के नाम से घबराते हैं राइट तो मैं ये बताना चाहूंगी एजुकेट करना चाहूंगी औरतों को कि FNA अगर आपको कोई रिकमेंड करता है कि आप जाएं अभी फाइन नीडल एस्पिरेशन करा दें बहुत ही माइनर सी बायोप्सी होती है देन एंड देयर डॉक्टर आपकी कर देते हैं एंड उसमें ही आपके रिजल्ट्स आ जाते हैं इधर इट्स अ कैंसीरियस और बिनाइन बिनाइन ये टर्म्स आप लोगों को मैं इसलिए बता रही हूँ बिनाइन का मतलब समथिंग विच इज नॉन कैंसीरियस एंड इन माई केस माई FNA केम पॉजिटिव for you know the cancer and then it was a very long journey firstly I had to you know because I was pregnant so I had to go for c-section first I had to deliver a baby aur itni sari cheeze hoti hain hum plan hi nahi karte when we are in the middle of you know jab aapki delivery hone wali hoti hai to aap aur cheeze hoti hain aap newborn ke liye plan kar rahe hote hain बहुत सारी चीजें होती है फर्स्टली आई एम ग्लैड दैट आई हैड बीन हैंडल्ड विद अ वेरी प्रोफेशनल
डॉक्टर्स हु मतलब हु टुक मी टू द वे ऑफ काउंसलिंग और किस तरह से उसका स्टेप ऑफ ट्रीटमेंट्स होते हैं. फर्स्ट आई हैड अ डिलीवरी, सी सेक्शन हुआ मेरा, एंड देन देन द ब्रेस्ट सर्जरी वाज प्लान्ड, देन आई हैड टू गो फॉर कीमोथेरेपी एंड रेडियोथेरेपी. इट्स अ सीरीज ऑफ स्टेप्स और कीमोथेरेपी भी एक इटसेल्फ एक पूरा एक बहुत ही ट्रॉमेटिक सा ट्रीटमेंट है जिसमें पेशेंट को बहुत ज्यादा डिप्रेशन में चला जाता है. बहुत सारी चीजें होती हैं, बट अल्हम्दुलिल्लाह आई एम हियर टू बी एन इंस्पिरेशन फॉर अदर वुमेन. इफ यू आर डायग्नोस्ड, प्लीज गो फॉर द ट्रीटमेंट, गेट योर बेस्ट चेकअप, गो फॉर द वन ऑफ द बेस्ट सर्जन इन टाउन. वी हैव डॉक्टर सना जिशान, वी हैव डॉक्टर शाइस्टा इन AKU, वी हैव डॉक्टर रुफीना सोमरो, वी हैव मेनी अदर डॉक्टर्स हू आर प्रैक्टिसिंग फॉर द breast checkups. So you need to go there. I know many women, what they do, they come for the checkup, they get their ultrasounds done, but they never come back for the surgery. Just because yahi fear aur yahi sari cheezein, ab to cheezein itni advance ho gayi hain, there are different kinds of surgeries. Logon ke zehen mein agar kisi ko breast mein koi guilty hai ya koi cyst hai, unke zehen mein yahi aata hai ki hum jayenge to pura breast remove kar diya jayega. No, there are many things that doctors are planning aur science bahut advance ho gayi hai. Ek bahut minor surgery bhi hoti hai jisme wo sirf aapka tumor remove karte hain, and if there is a need, अगर आपका इतना स्प्रेड है या आप किसी लेटर स्टेज पे डायग्नोज हुआ है, तो दैट इज फॉर योर सेफ्टी. लेकिन अभी इतना टैबू बन चुका है, लोग इस चीज को डिस्कस नहीं करते, लोग डिसीजन नहीं लेना पाते. प्लीज वैल्यू योर हेल्थ फर्स्ट, और इट डजंट मैटर, यू कैन गो, यू कैन गेट योर सर्जरी डन, वी हैव ट्रीटमेंट्स अवेलेबल. और ब्रेस्ट कैंसर को तो कहा जाता है कि सबसे अच्छा कैंसर है, बिकॉज यू नो वी हैव अ क्योर, एंड आई एम सिटिंग राइट हियर इन फ्रंट ऑफ यू. आई एम अ 7 years कैंसर सर्वाइवर. इट्स अ यू नो स्टेप ऑफ ट्रीटमेंट अवेलेबल है. सो थैंक यू सो मच. ताकि आप उनकी हिम्मत बन सके, दैट्स रियली रियली नाइस. थैंक यू फॉर बीइंग हियर, थैंक यू फॉर बीइंग द पार्ट ऑफ दिस इनिशिएटिव. एंड इफ यू वांट टू से समथिंग मोर, प्लीज श्योर गो अहेड. एक्चुअली a very special design bra available in the market. So usme bhi ye hai ki auraton ki matlab ye pareshani aapko nahi hogi after the surgery. There is a lot available and readily in the market. Jo ek aapka ek zehen mein hota hai ki you know ek cosmetic appearance mein kya hoga, even in that situation when the patient is about to die, but still they give a thought to their physical appearance. So kindly early detection is the best protection, so you need to perform your breast self examination for any kind of lump found in you. And thank you so much. Thank you for being here. Thank you. So that's a wrap, and I'd like to end this session by saying ke I hope that everybody here that's listening to this could get some information here. And could benefit from this session. आखिर में I just put this as an ending note कि prevention cannot be in our hands, but early detection could be. So if you feel anything's wrong, even just do your monthly test self-examinations. If there's something wrong, something suspicious, you should go and get it checked by a proper doctor, and then you should go about it. It as much as it being a taboo, I think we should talk about it more. We should talk about this problem more and find there is a cure, so just go for it. And that's it. I hope the deaf community especially could take advantage from this session. Thank you. Allah Hafiz.